अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ लाल शरबत पर। लाल शरबत कृषि इंडस्ट्री की प्रोडक्ट है और ये बलगम के अखराज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा खांसी और नज़ला ज़ुकाम में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। आज मैं आपको इस वीडियो में मुकम्मल तफसील से इसके बारे में मालूमात दूँगा। इस सिरप का इस्तेमाल कैसे किया जाता है, इसके साइड इफ़ेक्ट, कीमत और ये आपको कहाँ से मिलेगा, आज मैं आपको इस वीडियो में मुकम्मल मालूमात दूंगा, तो वीडियो एंड तक लाजमी देखें। जो नाजरीन चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को भी ज़रूर क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए नाजरीन शुरू करते हैं। लाल शरबत अखराज बलगम के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। इसके ख़वास पे नज़र डालें तो यह अखराज बलगम है, निज़ाम तनफ़्फ़ुस की ख़राबियों को दूर करता है, सांस की तंगी, हवा की नालियों की खुश्की, खशूनत, खांसी और नज़ला ज़ुकाम के लिए ये मौसर है। मौसमी खांसी या कोई भी ठंडी चीज़ खाने या पीने से अगर चेस्ट इन्फेक्शन हो जाए, छाती ख़राब हो जाए, तो ऐसी सूरत में इस सिरप का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। ये छाती को भी ठीक कर देता है और जो बलगम जम जाती है छाती के ऊपर, ये उसको भी खारिज कर देता है। बलगम की वजह से सांस में प्रॉब्लम हो तो इस सिरप का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होता है। इसके अलावा ये खांसी, नज़ला ज़ुकाम में भी इस्तेमाल होता है। खांसी और नज़ला ज़ुकाम के साथ अगर केरे की प्रॉब्लम हो तो ये उसको भी ठीक कर देता है। बलगमी खांसी में बहुत ही ज़्यादा मुफीद है और नज़ला ज़ुकाम जो मौसमी हो या कोई ठंडी चीज़ खाने या पीने से हो जाए तो इस सिरप के इस्तेमाल से नज़ला ज़ुकाम भी ठीक हो जाता है। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो ये एक यूनानी प्रोडक्ट है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। यूनानी प्रोडक्ट मतलब ये देसी सिरप है, ये मुख्तलिफ़ जड़ी बूटियों से तैयार किया गया है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसके इस्तेमाल की बात की जाए तो बड़ों के लिए 2 चम्मच दिन में 4 दफ़ा इस्तेमाल किए जाते हैं, यानी 4-4 घंटे के वक्फे से 2-2 चम्मच इस्तेमाल किए जाते हैं बड़ों में। और जो छोटे हैं, छोटे बच्चे हैं, उनको 1 चाय वाला चम्मच दिन में 4 दफ़ा दिया जाता है, यानी 4-4 घंटे के वक्फे से 1-1 चम्मच दिया जाता है। ये एक खुश जायका सिरप है, ये मीठा होता है और इसका कलर जो है वो सुर्ख होता है। सुर्ख कलर की वजह से ही इसको लाल शरबत का नाम दिया गया है। इसको लाल शरबत इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये अंदर से लाल शरबत होता है, जैसे कि आप वीडियो में भी देख सकते हैं। इसकी प्राइस की बात की जाए तो इस वक्त इसकी प्राइस 160 यानी 160 रुपये इसकी कीमत है और ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से या हर्बल यानी पंसार स्टोर से बासानी मिल जाएगा। तो नाज़रीन, कैसी लगी आज की मेरी ये वीडियो? इस वीडियो के मुतल्लिक़ अगर आपके ज़हन में कोई सवाल हो तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।